जिस टैप का प्रयोग इलेक्ट्रीशियन लोग वायर को जोड़ने के लिए करते हैं, क्या आपको पता है उसे फैक्ट्रियों में कैसे बनाया जाता है? अगर नहीं पता तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो टैप बनाने के लिए सबसे पहले पीवीसी के चद्दर को लिया जाता है और उसको खोला जाता है और उसको इस मशीन में सेट करके पुराने पीवीसी के रोल में टेप की मदद से जोड़ा जाता है और अब मशीन को चालू कर दिया जाता है। इस मशीन के मदद से पीवीसी के चद्दर में ग्लू लगाया जाता है। ग्लू लगने के बाद ये काफी गीली रहती है, इसलिए इसको आगे भेजकर पंखों के मदद से सुखाया जाता है। इस ग्लू में खास बात ये होती है कि ये सूखने के बाद भी चिपचिपा रहता है। सूखने के बाद इसको लकड़ी के इस सांचे में रोल किया जाएगा। तो रोल करने के लिए पुराने वाले लकड़ी के सांचे को हटाकर इसको सेट किया जाता है और रोल करते रहते ये देखिए कितने सारे रोल बनके तैयार हो गए हैं। अब इस रोल को टैप के आकार का काटने के लिए इस मशीन से सेट किया जाता है और ये भाई साहब लगातार एक साइज के टैप को काटते रहते हैं और अब इसको पैक किया जाता है और साथ ही साथ टैप के ब्रांड के स्टिकर को भी लगा दिया जाता है।